अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम कुछ नए ब्लेंड सीखेंगे इस साउंड के साथ। ये जो आपको रेड में नज़र आ रही है ना, ये क्या साउंड है और इसके साथ जो ब्लेंड है हम पहले भी प्रैक्टिस करते हैं, हम उनकी करेंगे मश्क। तो चलते हैं आगे, ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं। गाइल्स मॉन्टेसरी एंड स्कूल। अच्छा जी स्टूडेंट्स, आज हमारा है मॉन्टेसरी फोनिक्स का लेसन नंबर 51, ठीक है। तो हम उसको करेंगे। अच्छा जी, ओके स्टूडेंट्स, यहाँ मेरे पास आपको पता है ये दो जो हैं क्वैक है, ठीक है। ये दो एक ही जैसे है ना। ये क्या साउंड है आपको पता है सबको जी। ये साउंड है ई। क्या साउंड है? ई। ये क्या साउंड है? ई। अच्छा जी, अब ये ई जो है ये फ्रेंडशिप्स तो करेंगे लेकिन साउंड नहीं चेंज करेंगे, ठीक है। तो अब इनका रूल ये है, फ्रेंडशिप हो सकती है पर साउंड नहीं चेंज होगी, ठीक है जी। अच्छा जी, देखते हैं ये आज ये ई किसके साथ फ्रेंडशिप करेंगे जी। इन्होंने फ्रेंडशिप कर ली है ए के साथ, ठीक है। ये साउंड ई है और इन्होंने जब फ्रेंडशिप नहीं की तो क्या रूल बताया था कि फ्रेंडशिप तो हो सकती है लेकिन साउंड नहीं तब्दील होगी। तो ये क्या साउंड है? ये है ई। इसको डायग्राफी कहते हैं, ठीक है। ये है साउंड ई और ये क्या साउंड है? ये भी साउंड होगी ई। तो आज हम इस ई के साथ करेंगे बहुत सारे ब्लेंड, ठीक है। तो यहाँ साउंड बदलती नहीं है, तो स्टार्ट करते हैं जी। अच्छा जी, हमारे पास आ गया है पहला वर्ड, ठीक है। ये साउंड क्या है जो हमने आज सीखी? ई। और ये क्या? ठ। ईट। बिल्कुल जनाब, गुड जॉब, वेल डन। ईट। ईट क्या होता है? ईट होता है खाना। जैसे ये जो लॉयन भैया हैं गोश्त खा रहे हैं, जंगल में बैठे एंजॉय करें, पार्टी कर रहे हैं जी। आगे चलते हैं जनाब, हमारे पास आ गया है एक नया वर्ड जी जनाब जी। ये क्या साउंड है जो आज हमने सीखी? ई। ये क्या है? ई। सी। यस, गुड जॉब, वेल डन। सी क्या होता है? सी होता है समंदर, जिसके ऊपर ये टर्टल भैया कर रहे हैं मजे। इसको कहते हैं समंदर, ठीक है जी। अच्छा जी, अब हमारे पास आ गया एक नया वर्ड, लेट्स ब्लेंड। ये साउंड आज हमने सीखी ई। फ। लीव। यस, गुड जॉब, वेल डन। लीफ कहते हैं हम पत्ते को। ये छोटे से मंकी भैया एक समंदर के किनारे एक पत्ते पे बैठे हुए, ठीक है जनाब। अच्छा जी, आ गया हमारे पास एक नया वर्ड टू ब्लेंड। ये साउंड आज हमने आपको बताया ई। ठ। मीट। यस, गुड जॉब, वेल डन जी। लॉयन साहब ईट कर रहे हैं मीट, जंगल में पार्टियां हो रही हैं। आगे चलते हैं जनाब। अच्छा जी, हमारे पास एक नया आ गया है वर्ड। ये साउंड क्या है? रर। ये क्या है? ई। ड। यस, रीड, गुड जॉब, वेल डन। रीड क्या होता है? रीड होता है किताब को पढ़ना। जैसे डंकीस भैया को आज दिल कर रहा है किताबें पढ़ने का। अच्छा जी, अब आ गया हमारे पास एक नया वर्ड टू ब्लेंड, लेट्स ब्लेंड। ब। ई। ठ। बीट। यस, गुड जॉब, वेल डन जी जनाब। बीट क्या होता है? बीट होता है ड्रम बीट करना, ठीक है। जोर जोर से बजाना, ड्रम को कहते हैं बीट जी। हमारे पास आ गया एक नया वर्ड, लेट्स टू ब्लेंड। ह। ये साउंड है ई। ट। हीट। यस, गुड जॉब, वेल डन। हीट क्या होता है जनाब? हीट होता है गरम होना कोई चीज, ठीक है। जैसे हीट पैदा हो रही है चूल्हे में से, ठीक है। और गर्मी को भी, गर्माइश को भी हम हीट कहते हैं जी। आ गया नया वर्ड म। ई। ल। मील। यस, गुड जॉब, वेल डन। मील क्या होता है? मील होता है खाना, ठीक है। मीट होता है गोश्त, मील होता है खाना और ईट होता है चबाना, ठीक है। तो हम कहते हैं ना, मैं दिन का मील खा रहा हूं जी। आगे चलते हैं जनाब जी। ल। ई। ड। लीड। यस, गुड जॉब, वेल डन। लीड क्या होता है? लीड होता है आगे आगे बढ़ना, आगे चलना, ठीक है। तो जैसे इन ब्राउन डोंकी ने ली हुई है लीड जी।
आ गया जी अगला वर्ड टू ब्लेंड जी बो ई ख बीग यस गुड जॉब वेल डन। बीक क्या होता है? बीक होता है, इसको हम कहते हैं बीक। जैसे ये इनका नाम है टूखान, ये इनकी लंबी सी बीक है और ये तोते की बीक है। देखा इनकी बीक कितनी छोटी और इनकी बड़ी है जी। अच्छा जी हमारे पास आ गया एक नया वर्ड टू ब्लेंड बो ई बीन यस गुड जॉब वेल डन। बीन, अच्छा बीन होते हैं ये छोटे छोटे दाने होते हैं ना, जैसे हमारे मटर के बीन होते हैं या कॉफी के बीन होते हैं। मटर को छीलें तो बीच में छोटे छोटे दाने आते हैं, कहते हैं बीन जी। आ गया नया वर्ड टू ब्लेंड, क्या साउंड से हमने सीखी? ईस्ट, ईस्ट यस गुड जॉब वेल डन। ईस्ट क्या होता है? ईस्ट होता है ये मशरक को हम कहते हैं, जहां से सूरज निकलता है उसको हम कहते हैं ईस्ट जी। नेक्स्ट वर्ड आ गया हमारे पास ई ख पीक यस गुड जॉब वेल डन जी। पीक किसी चोटी को कहते हैं, देखिए चोटी के ऊपर चढ़ गए, ये भी एक चोटी है, ठीक है, ऊंची सी चोटी है, पहाड़ की चोटी, इसको बोलते हैं हम पीक जी। आगे चलते हैं जी, लेट्स ब्लेंड जी स ई ठ सीट यस गुड जॉब वेल डन। सीट, सीट क्या होता है? सीट होती है ये चेयर, जिसको हम कहते हैं चेयर, ठीक है, ये हमारी सीट होती है, ये बैठे हुए हैं गुड्डू सीट के ऊपर जी। आगे चलते हैं जनाब, हमारे पास आ गया एक नया वर्ड ठ ई म, क्या बना? टीम यस गुड जॉब वेल डन जी। टीम होता है ग्रुप ऑफ पर्सन्स, एनिमल। ये देखो ये डोंकी की टीम जा रही है, जैसे फुटबॉल की टीम, हॉकी की टीम होती है, ठीक है जनाब जी। तो स्टूडेंट्स आ गया एक नया वर्ड, लेट्स ब्लेंड। ये साउंड हमने आपको पता है क्या है? च जी, बिल्कुल पहले से आपको बताई हुई है। तो अब क्या बना? ई च ईच यस गुड जॉब वेल डन, ठीक है जनाब। अच्छा जी, ईच क्या होता है? ईच होता है हर सिंगल चीज को हम ईच कहते हैं, जैसे द बॉयज ड्राइंग एन आर्ट विद ईच पेंसिल, हर पेंसिल के साथ वो आर्ट बना रहे हैं जी। आ गया नया वर्ड, क्या बन रहा है? बो ई च बीच यस गुड जॉब वेल डन। बीच क्या है जनाब? बीच होता है समंदर किनारा, जैसे ये बीच है, हम इसको कहते हैं बीच। आगे चलते हैं जनाब, आ गया हमारा एक नया वर्ड र, ये साउंड आज हमने सीखी ई च रीच यस गुड जॉब वेल डन। रीच जी, रीच होता है पहुंच जाना, ठीक है, जैसे पहाड़ के ऊपर द बॉय हैज रीच्ड ऑन द टॉप ऑफ द हिल, ठीक है, तो रीच होता है पहुंच जाना जी। आ गया एक नया वर्ड और आ गई नई पिक्चर, ठीक है, पढ़ते हैं इसको। ठो ई च टीच यस गुड जॉब वेल डन। टीच क्या होता है? टीच होता है पढ़ाना। तो ये हमारे टीचर हैं, डोंकीज ने भी सोचा यार हम भी क्लास में जाते हैं, हर वक्त बच्चे ही जाते हैं जी। आ गया नया वर्ड जी, ये साउंड आपको पता है, च ई फ चीप यस गुड जॉब वेल डन, ठीक है जी। चीप, चीप होता है कोई चीज सस्ती होना, जैसे देखो वाटरमेलन काफी सारे चीप थे तो गुड्डू ने बल्क में खरीद लिया, तो चीज कोई चीज सस्ती होना उसको कहते हैं चीप। आगे चलते हैं जनाब जी, आ गया नया वर्ड और एक बड़ी अजीब सी तस्वीर। अच्छा जी, च ई ठ चीट यस गुड जॉब वेल डन जी। चीट होता है धोखा देना, किसी के साथ बुरा अमल करना, इसको हम कहते हैं चीट, ठीक है। आगे चलते हैं जनाब जी, ये साउंड क्या है? हमने आपको पहले भी सिखाई हुई है, इनको हम इकट्ठा करके पढ़े। खर ई म क्रीम यस गुड जॉब वेल डन। क्रीम जनाब, क्रीम होती है जो आइसक्रीम यानी आइसक्रीम जो ऊपर क्रीम होता है इसको हम क्रीम कहते हैं। आइसक्रीम के ऊपर जो इसकी बुनियादी तौर पर क्रीम होती है। आगे चलते हैं जनाब जी, इसको इकट्ठा प्लान करते हैं डर। ये साउंड आज हमने ई म ड्रीम यस गुड जॉब वेल डन
ड्रीम होता है जनाब मजे मजे के देखना ख्वाब, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं ड्रीम जी। आगे है जी, इसको हम इकट्ठा करके पढ़ते हैं, ये साउंड हमें पता है, बल ई च ब्लीच, यस गॉड जॉब वेल डन। अच्छा जी, ब्लीच क्या होता है? ब्लीच जब हम कपड़े आपकी मम धोती हैं तो उन पे जब निशान लग जाते हैं तो उनको उनके ऊपर एक खास पाउडर लगाते हैं, उसको हम कहते हैं ब्लीच करना। जैसे ये देखें, ये पाउडर लगा रही है कपड़ों के ऊपर, ठीक है, तो इसको वॉशिंग मशीन में डालते हैं, ब्लीच करना है इसको कहते हैं जी। आगे एक नया वर्ड, सप सप ईक स्पीक, यस गुड जॉब वेल डन जी। स्पीक होता है बोलना, ठीक है, तो स्पीक एज यू स्पीक, जैसे आप बोलते हैं जी। अच्छा जी, आखिर आ गया हमारे पास आखिरी वर्ड, स्टर ई म स्ट्रीम, यस गुड जॉब वेल डन। स्ट्रीम क्या होता है जनाब? स्ट्रीम इस तरह की लेक को हम कहते हैं स्ट्रीम, ठीक है जनाब, ये स्ट्रीम होती है। अच्छा जी, आज हमने सारे वर्ड्स, हमारा आखिरी वर्ड था, हमने ख़त्म कर लिए हैं। आप इनको बहुत ज़बरदस्त मश्क करेंगे, ठीक है, ताकि आप हो जाएं ब्लेंड में ज़बरदस्त। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।